अस्सलाम वालेकुम गाइस। जैसा कि आप लोग जानते हैं, रजब भाट गिरफ्तार हो चुका था, तो मैंने कहा था कि आपको अगली वीडियो में बताऊंगा कि किसके हक के अंदर अदालत फैसला लेगी। तो रजब भाट के हक के अंदर फैसला हुआ है, ठीक है, उसको रिहाई मिल गई है, हमें बहुत खुशी है। तो उसने लाइव इंटरव्यू में सारी पोल खोल दिया है कि किसके कहने पे ये मेरे पे एफआईआर की गई है, किसके कहने पे ये एक्शन लिया गया है, सारी पोल इंटरव्यू में उसने खोल दिया, ठीक है। तो मज़ीद देखने के लिए हमारा लिंक ज्वाइन कीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।